लगातार अजीत डोभाल ने लक्ष्य विकल्पों के साथ इसे प्रस्तुत किया और 22 फरवरी को आईएएफ के 1 स्क्वाड्रन टाइगर्स और 7 स्क्वाड्रन बैटल एक्सेस स्ट्राइक मिशन के लिए सक्रिय हो गए। 2 मिराज स्क्वाड्रन मिशन के लिए 12 जेट नामित किए गए। वहीं 24 फरवरी की बात हम आपको बता रहे हैं, जहां पर मध्य भारत में एक प्रारंभिक चेतावनी जेट बठिंडा और आगरा से एक मध्य वायु प्रतिशोधक के साथ एक एयर ट्रायल किया जाता है। एक एयर ट्रायल किया गया और इस एयर ट्रायल के बाद 25-26 फरवरी जब ऑपरेशन 3:30 बजे शुरू होता है, उसके बाद जो कुछ भी हुआ वो न्यूज 24 पर लगातार हम आपको बता रहे हैं। मानक के पास चलते हैं। मानक, ओवर टू यू। ओके, इस समय मेरे पास बड़ी खबर आ रही है। बीबीसी उर्दू ने बालाकोट में स्थानीय लोगों से बातचीत की है और यह वीडियो मैं ट्विटर पर देख रहा हूं, सोशल मीडिया पर। जाहिर है इसकी पुष्टि हो जाएगी थोड़ी देर में, लेकिन स्थानीय लोग, एक स्थानीय शख्स है, बीबीसी उर्दू ने बालाकोट में उससे बात की है, जो कि जाबा पोस्ट पर है। जाबा पोस्ट बालाकोट में, खैबर पख्तूनवा में। वहां पर यह लोकल आदमी कह रहा है 5 धमाके इसने रात में सुने, 3 बजे के आसपास, 3-4 बजे के आसपास 5 धमाके रात में एक साथ सुने गए, जिसके बाद 10 मिनट के अंदर लड़ाकू विमानों के उड़ने की आवाज आई। और खुद यह शख्स कह रहा है, स्थानीय शख्स है ये, इसका यह कहना है कि बहुत सारे लोग मरे हैं, घायल हुए हैं और काफी नुकसान हुआ है। अब पाकिस्तान कैसे डिनाई करेगा? अब बीबीसी उर्दू का यह स्थानीय एक शख्स का वीडियो भी सामने आ गया है। अब पाकिस्तान कैसे कहेगा कि कोई नुकसान नहीं हुआ? मेरे साथ यहां स्टूडियो में कृष्णा मित्रू जी आ गए हैं, जो कि खुद सरा फाइटर पायलट खुद रहे हैं आप। जी अब सर मुझे बताइए, ये अब तो काफी हद तक तस्वीर साफ हो गई है, काफी हद तक। आपको क्या समझ में आ रहा है सर? क्या हुआ है ऑपरेशन में? जो मेरी समझ में आता है वो तो मैं बाद में डिस्कस करूंगा। मैं सिर्फ आपके माध्यम से सिर्फ इसी चैनल को नहीं, बाकी चैनल्स को भी जो एंकर्स हैं उनको रिक्वेस्ट करूंगा कि आपके पास बहुत सी डिटेल्स होंगी जी। मेरी रिक्वेस्ट ये है कि जो हमारी फौज की जो स्ट्रेटजीज हैं, जिस तरह से कोई एक्शन लिया जाता है, उनको इतनी डिटेल में डिस्कस ना करें, क्योंकि दैट अमाउंट्स टू ब्रीच ऑफ सिक्योरिटी। नहीं ठीक है सर, इसीलिए हमने आपको बिठाया अपने साथ कि आप हमें गाइड भी कर सकें। मैं सबसे यही रिक्वेस्ट करूंगा कि फौज को, सरकार को अपना काम करने दो। बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, मोदी जी ने खुला हाथ दिया है फौज को, अब फौज को काम करने दो। कैसे करते हैं वो आपने आज एग्जाम्पल देख लिया। अब बताइए क्या पूछना चाहते हैं? मैं ये समझना चाह रहा हूं सर, विदेश मंत्रालय के सचिव, विदेश सचिव ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में सिर्फ एक बालाकोट का जिक्र किया, उन्होंने कुछ नहीं बताया। उन्होंने सिर्फ इतना कहा कि थोड़ी देर पहले कार्रवाई हुई है, डिटेल्स हम आपको बाद में देंगे, लेकिन नॉन मिलिट्री प्रीएम्प्टिव स्ट्राइक उन्होंने कहा। जी क्या मतलब है सर? जी अब देखिए, नॉन मिलिट्री तो यही हो गया कि आर्मी अभी एक्शन में नहीं थी, सिर्फ एयरफोर्स एक्शन में थी। जो हमने किया वो आपको सबको मालूम है। अब इंटरनेशनल प्रेस में भी उसकी बात खुल चुकी है। ये बात आएगी और खुल के आएगी, सबके सामने आएगी। उनको इसका जायजा लेने दो। हमारी रिक्वेस्ट ये है पर्सनली और देश के रिप्रेजेंटेटिव होने के नाते भी, कि ज्यादा न खुरेदा जाए। भारतीय फौज सक्षम है, हर किस्म से सक्षम है। आर्मी, नेवी, एयरफोर्स, पैरामिलिट्री फोर्सेस, दे आर वेरी वेरी हाईली कैपेबल, दे आर एक्सीलेंट मैन मशीन कॉम्बिनेशन। अपना काम खुद कर सकते हैं। सर मुझे मिराज विमानों के बारे में जरा बताइए जी, कि आज के हालात में जब हमारे पास इतने दुनिया भर में, बल्कि पाकिस्तान के पास F-16s भी हैं जी, मिराज विमान कैसे कंपेयर करता है? देखिए, जो मिराज एयरक्राफ्ट है, इट इज फुल ऑफ एवियोनिक्स। एवियोनिक्स होते हैं एविएशन इलेक्ट्रॉनिक्स, फुल ऑफ एवियोनिक्स। उसमें आपका एग्जाम्पल दिया है कल रात को, लेजर गाइडेड बॉम्बिंग करी है। जो लेजर गाइडेंस होती है, दैट इज अ वेरी वेरी हाई क्वालिटी ऑफ एवियोनिक्स। उसके अलावा इनर्शियल नेविगेशन वगैरह बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो ऑन बोर्ड होती हैं, और उनका सबका प्रॉपर इस्तेमाल हो रहा है और होगा। मिराज एयरक्राफ्ट इज अ वेरी वेरी कैपेबल एयरक्राफ्ट, वर्ल्ड नोन कैपेबल एयरक्राफ्ट। दे आर डूइंग एन एक्सीलेंट जॉब। बिल्कुल ठीक है सर।
एक क्विक कमेंट आपसे भी ले लेता हूं सर। आपके हिसाब से सर, अब जब जैसे मैंने थोड़ी देर पहले बताया, बीबीसी उर्दू ने बालाकोट में जहां पर आतंकी कैंप को भारतीय वायुसेना ने निशाना बनाया है, एक स्थानीय से बात की है शख्स ने। उसने कंफर्म किया है ऑन कैमरा कि करीब 3-4 बजे के आसपास 5 बड़े धमाके उसने सुने हैं। उसके बाद फाइटर जेट्स के उड़ने की आवाज आई है, काफी लोग मरे हैं, कई घायल हुए हैं। अब पाकिस्तान कैसे डिनाई करेगा? अब तो सबूत भी धीरे धीरे करके सामने आ रहे हैं कि हमने वाकई आतंकी कैंप को निशाना बनाया और तबाह किया है। पाकिस्तान डिनाई नहीं कर सकता, इसलिए कि वो खुद ही बोल रहा है कि बालाकोट में वो कुछ पेलोड ड्रॉप करके चले गए। इंडियन प्लेन्स अंदर आए हैं पाकिस्तान के एरिया में। बालाकोट नहीं मान रहा सर, वो नहीं, बालाकोट माना है। उसने कहा है कि बालाकोट में उन्होंने कुछ पेलोड्स गिराए हैं, वो भागते हुए गिरा के चले गए। तो एक्सेप्टेंस तो है, एक्सेप्टेंस है कि उन्होंने सर मुजफ्फराबाद सेक्टर बोल रहे हैं ये, नहीं, मुजफ्फराबाद सेक्टर से एंटर किया है। दिस इज व्हाट दे आर सेइंग। मुजफ्फराबाद सेक्टर से एंटर किया है और भागते हुए जब उनकी प्लेन इनका पीछा किया। नियर बालाकोट कह रहे हैं सर। हाँ, नियर बालाकोट। यस यस, दे आर सेइंग नियर बालाकोट। अच्छा, रमन कुछ बता रहे हैं, रमन के पास कुछ खबर है। रमन, मानक, जिस तरीके से हमने देखा कि एक एक करके इस पूरी घटना के बारे में सरकार ब्रीफ कर रही है, विपक्षी दलों के साथ साथ जो फॉरेन इन्वॉयज हैं यहाँ पे, उनको भी विदेश मंत्रालय इस पूरी घटना के बारे में जानकारी दे रही है, ताकि आगे आने वाले समय में अगर पाकिस्तान कोई शिकायत करता है, पाकिस्तान अपनी तरफ से भारत के रवैये के खिलाफ कोई पिटीशन दायर करता है, तो उनको पूरी जानकारी होनी चाहिए किस परिस्थिति में इस घटना को अंजाम दिया गया, क्यों मजबूर किया गया पाकिस्तान की तरफ से। और भारत की तरफ से लगातार मांग करने के बाद भी, पूरा सबूत देने के बाद भी, अगर पाकिस्तान ने कोई कार्रवाई आतंकी संगठनों के खिलाफ नहीं की है, ऐसे में उनकी मजबूरी है कि इस घटना को हमें अंजाम देना है, क्योंकि अपने आत्म सुरक्षा में हमने इस घटना को अंजाम दिया है। जो आतंकी शिविर चल रहे हैं पाकिस्तान में, पाकिस्तान ऑक्युपाइड कश्मीर में, वहां पे किस तरीके से जम्मू कश्मीर में या भारत के दूसरे इलाकों में आतंकी संगठनों को भेजा जाता है, उनको भारत के नागरिकों के खिलाफ इस्तेमाल किया जाता है। और इसलिए भारत सरकार ने अपनी तरफ से विदेश मंत्रालय, जो इंडियन इन्वॉय विदेशी लोग हैं यहाँ पे, एजेंसीज हैं, उनको पूरी तरीके से सूचित किया है। बिल्कुल रमन, अभी तक राजनीतिक तौर पर आपने बताया दिल्ली में क्या क्या हो रहा है, पाकिस्तान में क्या क्या हो रहा है, ये हम बता ही रहे हैं लगातार। वहां हड़कंप मचा है, कराची स्टॉक एक्सचेंज 600 अंक गिर गया है, वहां की नेशनल असेंबली में सरकार को घेरा जा रहा है, वहां आर्मी, सरकार, आईएसआई सबकी मीटिंग चल रही है, इसका जवाब कैसे देना है। आईएसआई ने कह दिया वहां के मीडिया को कि बालाकोट के आतंकी कैंप की कोई खबर दिखानी नहीं है। अब रमन जल्दी से बताइए, हिंदुस्तान में जो विदेशी राजदूत हैं उनके साथ बातचीत करने के अलावा और सरकार हिंदुस्तान में क्या कर रही है? देखिए, जो भी कूटनीतिक काम है भारत सरकार को उचित लगेगा, विदेश मंत्रालय को उचित लगेगा। चाहे जैसे पाकिस्तान के विदेश मंत्री ने चाइना के विदेश मंत्री से बात करके अपनी बात रखी और भारत के द्वारा जो घटना है उसके बारे में जानकारी दी, भारत सरकार का विदेश मंत्रालय भी उसी तरीके से काम कर रहा है। और भारत सरकार की तरफ से या इंडियन एयरफोर्स की तरफ से जो कार्रवाई की गई है उसके बारे में जो विदेशी एजेंसियां हैं उनको विस्तार से बताकर अपना पक्ष भारत सरकार रखने का काम कर रही है। मानक, ओके, तो जैसा मैं पहले बता रहा था, बीबीसी उर्दू पर एक चश्मदीद का बयान सामने आ गया है। बीबीसी उर्दू ने पाकिस्तान के बालाकोट में एक चश्मदीद से बात की है और कैमरे पर उसका बयान सामने आ गया है। इस शख्स का कहना है कि जैसे जलजला सा आ गया था सुबह 3-4 बजे, हम सो रहे थे और हम इन धमाकों की आवाज से उठे। 5 धमाके इस शख्स ने सुने हैं, 5 धमाके 3 बजे के आसपास, और उसके बाद लड़ाकू विमानों के उड़ने की आवाज सुनी। और इस चश्मदीद के मुताबिक बहुत से लोग मारे गए हैं, बहुत से घायल हुए हैं और कई घरों को नुकसान पहुंचा है। अब जिन घरों को नुकसान पहुंचाने की बात हो रही है, क्या वो सिविलियन इलाके हैं, आम लोगों के घर हैं, या फिर आतंकी कैंप हैं, ये भी थोड़ी देर में पता चल जाएगा। लेकिन अब पाकिस्तान इससे कैसे इनकार करेगा? पाकिस्तानी आर्मी के प्रवक्ता सुबह से लगातार ट्विटर पर, सोशल मीडिया पर जो बयान दे रहे हैं कि भारत के लड़ाकू विमान आए थे 3-4 मील अंदर और खाली इलाके में बम गिराकर चले गए। सर, अब कैसे डिनाई करेंगे इससे? देखिए, पाकिस्तान तो हमेशा डिनाइल मोड में है, वो डिनाई करेंगे, तो अभी भी डिनाई करेंगे। वो हकीकत है, इंटरनेशनल प्रेस के सामने अगर हकीकत है उसको मानेंगे थोड़ी वो। ये तो पाकिस्तान की फितरत है कि वो झूठ बोलने से बाज नहीं आएंगे और सच्चाई को मानेंगे। जी, इसका मतलब आपके हिसाब से सर, इंटरनेशनली क्या पाकिस्तान अब फंस गया है बुरी तरह से? दबाव हिंदुस्तान पर कभी नहीं था, पुलवामा हमले के बाद हम विक्टिम थे। मैं आपसे ये समझना चाह रहा हूं सर, आज की कार्रवाई के बाद इंटरनेशनल कम्युनिटी का दबाव पाकिस्तान पर ही होगा ना? देखिए,
जो मोदी जी ने अपने कार्यकाल में किया आज तक, बहुत बढ़िया किया। उन्होंने इंटरनेशनल सपोर्ट गैदर किया, यहाँ तक के मुस्लिम देश भी, बहुत सारे मुस्लिम देश भी हिंदुस्तान के साथ हैं। आज हमें दिख रहा है कि पाकिस्तान सिर्फ एक विदेशी से बात करता है, वो है चाइना। वो चाइना की गोद में बैठता है, दैट्स ऑल, नोबडी एल्स। वेयरएज हिंदुस्तान में, हिंदुस्तान के साथ इंटरनेशनल कम्युनिटी है, पाकिस्तान को कोई सपोर्ट नहीं है, वो बहुत ज़्यादा बौखलाया हुआ है। और मैं यही रिक्वेस्ट करूंगा बार बार कि जो फौज या जो गवर्नमेंट काम कर रही है उनको काम करने दो। विपक्षी दल जितने हैं वो सरकार के साथ मिले। जो देश की जनता है वो टाइम और पैसा ज़ाया ना करें, बल्कि उसको देश की रक्षा में लाने की कोशिश। बिल्कुल सही है सर। युद्ध कौन चाहता है सर? कोई युद्ध नहीं चाहता है, हम भी लड़ाई नहीं चाहते। पाकिस्तान चाहता है युद्ध, पाकिस्तान भी कहा चाहता है, उसके बस का नहीं है सर युद्ध करना, इसीलिए तो प्रॉक्सी वॉर करता है। वो जरूर हमको बैक स्टैबिंग तो करता ही रहता है और करता ही रहा है सर। वो छोटे छोटे 1000 कट्स लगाकर हमारा खून बहाने की नीति में यकीन करता है। आमने सामने की लड़ाई उसके बस की नहीं है। आमने सामने की लड़ाई की बात नहीं है। मैं आपको एक बात बताना चाहता हूं, मैं फोरवार्न करना चाहता हूं। मैंने जितनी बातें कही थी 14 तारीख के बाद से, वो सारी बातें गवर्नमेंट ने एक एक करके मानी हैं। जिसमें मोस्ट फेवर्ड नेशन का मसला था, जिसमें हुरियत के लोगों को पर एक्शन लेने का मसला, सारी चीज़ें गवर्नमेंट ने एक एक करके मानी है। मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि मेरे जितने मैंने टीवी चैनल्स पे बातें कही हैं वो सारी बातें मानी गई। मैं आज फोरवार्न करता हूं गवर्नमेंट को कि देखिए, हमें वो नुकसान पहुंचाने का भरपूर प्रयास करेगा और वो आदमी ऐसा है जो कभी सुधरेगा नहीं। हम लोगों को बहुत केयरफुल रहने की जरूरत है। नंबर 2, मैं गवर्नमेंट से ये भी अनुरोध करूंगा, उनके जो एक्शंस हुए हैं इंटरनेशनल लेवल पे, जो इंटरनेशनल कम्युनिटी को हमारे साथ आने के लिए उन्होंने बहुत मेहनत की है, वो करते रहें। लेकिन एक चीज और करें, बलूचिस्तान और सिंध में जरूर जो वहां के लोग हैं जो नाराज हैं गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से, उनको मदद करने के लिए खुली ऑफर दें कि साहब ये, अदरवाइज वो आदमी फिर करेगा, पाकिस्तान फिर हमें तकलीफ देने की कोशिश करेगा, उसमें आपको चाइना की मदद मिलेगी उसको। इसलिए हमें, मेरा अनुरोध है आज आपके चैनल के माध्यम से करता हूं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से कि खुले तौर पर बलूचिस्तान और सिंध को सपोर्ट दें। अब वो छिप के सपोर्ट देने की समय नहीं रहा, अब वो आने वाला है। हमें भविष्य में जो फेस करना है उसके लिए हमें तैयार रहना पड़ेगा और उसकी तैयारी के तहत हमें बलूचिस्तान और सिंध पर अपना जो भी मदद है वो करने के लिए ओपनली कमिटमेंट देना। इस बार लग रहा है आपको भारत कमिटेड है, क्योंकि इस बार पानी रोकने की बात हो गई, MFN स्टेटस वापस ले लिया, दुनिया भर में पाकिस्तान को टेररिज्म के नर्व सेंटर के तौर पे हम प्रोजेक्ट कर रहे हैं। पानी वाली बात जो है, भी कर दिया सर। पानी वाली बात जो है वो टाइम टेकिंग है। मैं ओवरऑल कह रहा हूं, ओवरऑल इस बार लगता है भारत मूड में है आर पार की लड़ाई के। बट दिस इज द टाइम यू वांट टू ब्रेक, जैसे बांग्लादेश को तोड़ा था ना, दिस इज द टाइम वी वांट टू ब्रेक पाकिस्तान। एंड हाउ टू ब्रेक पाकिस्तान इज दीज टू थिंग्स, बलूचिस्तान एंड सिंध। ब्रेक देम, डू एवरीथिंग, हेल्प देम, जैसे भी उनकी इच्छा हो ऐसे मदद करो। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से अनुरोध है। मैं आपसे बिल्कुल सहमत हूं इसमें। देखिए, मैं आपको एक बात बताऊं कि ऑपरेशन जो होते हैं 2 किस्म के होते हैं, ओवर्ट एंड कवर्ट। यस, ओके। जो पाकिस्तान करता रहा है आज तक वो कवर्ट, छुप के, अंदर से। लेकिन जो हिंदुस्तान ने किया और आगे करना चाहिए वो ओवर्ट, खुल के, सीना ठोक के उसको सबक सिखाना चाहिए। जो बलूचिस्तान वगैरह, सिंध वगैरह की जो बात कर रहे हैं, बिल्कुल ठीक बात कर रहे हैं और ये होना चाहिए। ये जब तक नहीं होगा, पाकिस्तान को जब तक मार नहीं पड़ेगी तब तक वो नहीं बाज आएगा। पड़ी है ना सर मार, अब शुरू है ना, आज तो शुरू है। आपके हिसाब से अभी शुरुआत है, अभी शुरू, और ये जारी रहनी चाहिए। अभी तो वो, जैसे मैं अभी थोड़ी देर पहले कह रहा था, अभी तो अंगड़ाई ली है, सवेरा हुआ है, अंगड़ाई ली है, अभी तो चलने दो, आगे देखिए होता है क्या। नहीं, बात सही है, लेकिन एक चीज मैं और मानक, फिर मैं एक बार कहता हूं कि आपको बहुत होशियार रहने की जरूरत है। और होशियारी का एक पैमाना यह भी होगा कि हम पाकिस्तान को कितनी तरह से घेर सकते हैं। वी हैव टू ओपन सेवरल फ्रंट्स। वो कश्मीर में जितनी हरकतें करता रहा है वो यही कह के करता रहा है कि साहब कश्मीरी आज़ादी चाहते हैं।
तो बलूच और सिंध भी आजादी चाहते हैं। व्हाई कांट वी ओपनली टेल देम कि यस यू वांट आजादी, वी विल सपोर्ट यू। सर अभी तक हमारी नीति ये रही है कि हम एक शांति पसंद देश हैं। कोई हम शांति- किसी भी देश के अंदरूनी मुल्क में उसके मामलों में कभी दखलंदाजी करते मैं आपको एक बात बताना चाहता हूं। सॉफ्ट पावर हम रहे हैं अभी नहीं तक। नहीं नहीं, मैं आपको एक बात बताना चाहता हूं। इसीलिए हम ये सब नहीं करते। ये जो फॉरेन पॉलिसी है, ये नेहरू की दी हुई हमारे ऊपर इतनी बड़ी बोझ है, जिसको ढोते ढोते हम आज तक सफर करते रहे हैं। ये नेहरू की दी हुई है। नेहरू वांटेड टू बिकम वर्ल्ड लीडर। वो जमाना गया, वो जमाना they- गया। we had अभी to- अब वी नीड टू अमेंड आवर लॉज, Yes. वी नीड टू अमेंड आवर कॉन्स्टिट्यूशन। उसकी इमीडिएट जरूरत है और वो करके हिंदुस्तान को पूरी तरह से खड़ा होना चाहिए पाकिस्तान के खिलाफ। बिल्कुल ठीक है, यानी हर कि तरह से। हाँ बिल्कुल। लेकिन सर आप कह रहे हैं कि पुरानी विदेश नीति चली आ रही है ये Yes. नेहरू के समय की, पर वाजपेयी जी आए तब भी कुछ नहीं हुआ था सर। पार्लियामेंट पर अटैक हुआ तब भी क्या हुआ था? हाँ, हम लीडर्स को इतने ही ब्लेम कर सकते हैं कि वो जो फॉरेन पॉलिसीज को वो लोग रिव्यू नहीं किए। लेकिन फॉरेन पॉलिसी बनती है फॉरेन मिनिस्ट्री में, जिसको बनाने वाले ब्यूरोक्रेट्स होते हैं। ब्यूरोक्रेट्स ने कभी सजेशन नहीं दिया कि ठीक है सर।